ये झाड़ मारनी का तू अरे यूट्यूब वाले लगता है इतनी बड़ी वीडियो का करा वीडियो फाइनल की बना ली है मेरे फाइनल की बना ली हो नहीं पकड़ रहे कान देख ली मैंने हरियाणा खड़ा के देख ले कर ले विक्रम 14 नंबर अनु 24 नंबर तैयार हो गया क्या विक्रम 14 नंबर अनु 24 नंबर भाई पहला राउंड का विजेता 22 नंबर आ जाओ भाई एक तरफ जोड़ियर 53 दूसरी तरफ अर्जुन 555 महिंद्रा सेकंड राउंड चलता हुआ झंडे की तरफ देखो भाई दोनों ड्राइवर झंडे की तरफ अर्जुन महिंद्रा जोड़ियर 53 अर्जुन महिंद्रा की ओर दोबारा देश की तरफ कौन करेगा कौन सा ये बताओ सर जोड़ियर 53 महिंद्रा 555 जोड़ियर 53 विन नहीं भाई अगला मैच और लिखो भाई जाओ अगला मैच बोलो विक्रम विक्रम 14 नंबर भाई विक्रम तुम्हारा अभी ये बात का भाई यही हो अपने आप जिंदगी की तरफ देखेगा बस अनंत कुमार डिलोगा बहुत अच्छे और रेल लाइन क्रॉस की घुमाओ के बाद कोई भी ट्रैक्टर ड्राइवर करेगा ट्रैक्टर की अन्यथा फाउल कर दिया जाएगा भाई ये राकेश हमें तो रेटे वाले इस मैच में ना ये ब्रेक दबाएगा कौन सा भी ड्राइवर इस मैच में तो हमें ना आई हो बस
कोई भी ड्राइवर झंडी गिरने के बाद ना तो ट्रैक्टर की कटाई करेगा ना झंडे गिरने के बाद कोई सा भी ड्राइवर कटाई नहीं करेगा। बहुत ही नजदीक और अनूप 24 नंबर व्हीलर। अगले मुकाबले के ट्रैक्टर जल्द से जल्द ग्राउंड में पहुंचे और सभी साथियों से निवेदन करता बराबर चलो भाई पीछे अगले दोनों ट्रैक्टर दूसरी तरफ लौंडिया दोनों ड्राइवर को देखे तो और देखे बहुत अच्छा मुकाबला क्रॉसिंग लाइन की ओर और पहला राउंड में जीत पहला राउंड में 50-49 जीत गए सुखवीर साहब अमरिंदर भाई चौथी तैयार हो। अगले दोनों ट्रैक्टर तैयार हैं।
दूसरा राउंड 23 नंबर के नीचे गिरी जोनियर 50-39 दूसरे राउंड में MP 16 तस्वीर 17 MP 31 तस्वीर 5 ये तैयार हो 7 नंबर और 34 नंबर अगला राउंड के लिए तैयार रहे जल्द से जल्द दोनों ट्रैक्टरों का लास्ट और अंतिम मुकाबला चलते रहो एकदम में चलते रहो जोनियर 50-39 वेल लाइन की ओर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दर्शक साथी वहीं के वहीं खड़े रहे और तीसरे राउंड में जोनियर 50-39 की जीत टोकन नंबर भाई एक बारी जोड़ी वाले अगले दोनों ट्रैक्टर जल्द से जल्द ग्राउंड में पहुंचे वीर हरमन बराबर पे तैयार रहे और दर्शक साथी भी वहीं के वहीं खड़े रहे दोनों ट्रैक्टर जल्द से जल्द ग्राउंड से बाहर गए और बहुत अच्छा मुकाबला संडी नीचे गिरी जोनियर सोनालिका जोनियर दोनों ड्राइवर मंडी की तरफ देखे जल्दी देर होती है क्रॉसिंग लाइन की ओर सोनालिका तुम्हें पहुंच गए मुझे टोल के भाई का और जल्दी नीचे गिर चुकी है भाई ओले यार थोड़ा ओले तड़कल वीडियो में सारी दिख जाएगी यार और ओले ओले तड़कल सारी दिख जाएगी वीडियो में तड़कल
सारी वीडियो में दिखाई दे, आधा घंटा के भीतर सारा शो दिखाई दे। लाइन में ये वीडियो बना हुआ था सभी साथियों से भाई लखना सोनालिका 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 आगे सगले टोकन नंबर बोल दिए जाए। दोनों ट्रैक्टर तैयार रहे, थोड़े थोड़े पीछे हो जाए। ठंडी नीचे गिरी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस जोड़िया के द्वारा। थोड़े थोड़े पीछे हो जाए भाई। सवारी अपने सामान की खुद जिम्मेवार होगी भाई। सोनालिका किसी की तरफ देखिए भाई।
आपकी औलाद ने आपके माँ बाप ने Thank you.